आज इतना बुरा हाल क्यों है? मेडिकल इंडस्ट्री में बुरा हाल है या नहीं है? पीछे एक रिपोर्ट आई थी, एक मरे हुए आदमी को 5 दिन तक रखा हॉस्पिटल में। क्यों? ताकि उससे 5 लाख रुपए ले सके। एक ऐसे आदमी से जिसकी फैमिली 10,000 रुपए भी अफोर्ड नहीं कर सकती। खून चूस लिया उनका। ये कौन आदमी कर रहा है? वो जिसके पास में करोड़ों रुपए है। उसको ऐसे आदमी से मिल भी जाए 5 लाख रुपए, उसका क्या बदलने वाला है लाइफ में? तो ऐसी दुनिया में रह करके होगा क्या? अगर ऐसी दुनिया में आप आए और रह करके निकल भी लिए तो आपने क्या उखाड़ा? क्या आप में और जानवरों में फर्क है? कुछ नहीं। सोचो, दिमाग लगाओ कि मैं क्या कर सकता हूं। सर ये जो फील्ड आपने बात करी है तो एक फील्ड की बात हुई मोबाइल रिपेयर की वजह से, तो हमें कोई अलग अलग फील्ड जैसे यहाँ पर सबके अलग अलग इंटरेस्ट है, तो सर उसमें कैसे आगे बढ़ना पड़ेगा? अरे तो जुगाड़ू बनना पड़ेगा ना, जुगाड़ू। अरे मेरे भाई, जैसे इस फील्ड में आगे बढ़े ना, वैसे उसमें बढ़ जाओ। और एक और एग्जांपल ले लो। इंडिया में कितने बच्चे हैं छोटे छोटे? बहुत हैं। उन बच्चों को खिलौने चाहिए खेलने के लिए, नहीं चाहिए? यस और नो? यस। इससे आसान कोई काम हो सकता है? खिलौनों की दुकान खोल दो, बन जाओ जुगाड़ू, अगर बन सकते हो तो। देखो, अब इसको थोड़ा सा 10 मिनट के अंदर टच करते हैं। देखो, अभी आप करोड़पति बने कहां से? मोबाइल रिपेयर के काम से, है ना? अब आप अरबपति बनने वाले हो खिलौनों की दुकान से। मैं सिर्फ सुतली दे करके छोड़ दूंगा, हाँ? अब बाकी काम आपको करना है। मैं चिंगारी दे रहा हूं, बम आपके अंदर से फटना चाहिए, अंदर से आना चाहिए कि हाँ। देखो, खिलौने बच्चों को पहले भी चाहिए थे, आज भी चाहिए, आने वाले हजारों साल बाद भी चाहिएंगे। खिलौनों की इंडस्ट्री अपने आप में बिलियंस ऑफ डॉलर की इंडस्ट्री है, लाखों करोड़ रुपए की इंडस्ट्री है। इतनी बड़ी इंडस्ट्री है कि उसमें लाखों लोग खप सकते हैं। इतनी बड़ी इंडस्ट्री है। आपने क्या किया? आपने कहा कि मुझे खिलौनों की दुकान खोलनी है। अब कहां खोलोगे? हलवाई के बगल में? कहां खोलोगे? बनो जुगाड़ू, लगाओ दिमाग। नहीं, स्कूल के पास क्या होगा? बच्चे अकेले जाकर के खरीदेंगे? कब खरीदते हैं खिलौने? एक मिनट, कितने लोग यहां पर मैरिड हैं? मैरिड है जिनके बच्चे हो? बच्चे सबसे ज्यादा जिद कब करते हैं? एक मॉल में। और दूसरा बताता हूं, और देखो देखो, इसको कहते हैं, सुनना सुनना सुनना, अभी बात करते करते एक बड़ा मजेदार आइडिया आया है। आप कहोगे कितना खुराफाती दिमाग है इस बंदे का। देखो, यही सोच चाहिए, यही सोच चाहिए, और ये अभी सेकंड्स में हो रहा है। सोचो, इस काम के ऊपर आप 1 महीना लगा दो और फिर इस काम को शुरू करो, तो कैसा होगा ये काम? कितना कमाल का होगा।